हेलो गाइस, आज हमें हमारे फ्रेंड अर्पित सक्सेना जी के साथ, जो कि शीशाम फूड्स के ओनर है, और आज हम इनकी प्रोडक्शन यूनिट पर आए हैं जहां पर इनका नूडल्स का प्रोडक्शन होता है। तो आइए कुछ जानते हैं इनकी कंपनी के बारे में। हेलो सर। हेलो। तो कब से सर आपने कंपनी सेटअप की है सर? अप्रॉक्स 1 ईयर हो गया है हमारी कंपनी को, और कंपनी का नाम श्री श्याम फूड्स है, जो कि मैक्रोनी, पास्ता, नूडल्स का कार्य करती है। अभी आप लोग कौन कौन से एरियाज में डिलीवर करें सर? अभी हमारे पास जैसे ऑल ओवर यूपी है और यूके, दोनों एरियाज में कवर कर रही है मार्केट। प्रोडक्शन सर फूड्स में किस किस चीज़ का है सर? प्रोडक्शन में आप देखेंगे तो जैसे आपका नूडल्स है और पास्ता है, मैक्रोनी है, ये 3 प्रोडक्ट हैं जो हमारे लॉन्च हुए हैं। अच्छा, तो आज आप हमें किस चीज़ का प्रोडक्शन दिखाने वाले हैं? आज हम जो आपको दिखाने वाले हैं प्रोडक्शन, वो हमारे नूडल्स मेकिंग के। अच्छा, जैसे जो आपका प्रोडक्शन है सर, अगर आपसे कोई बाहर के वेंडर्स अगर आपसे मांगना चाहें तो आप इसको प्रोवाइड करवा सकते हैं? हाँ जी, बिल्कुल। और अगर यूपी और उत्तराखंड की बाउंड्रीज के बाहर अगर आपके पास ऑर्डर्स आते हैं इसके? नहीं, बिल्कुल प्रोवाइड कराते हैं हम। प्रेजेंट टाइम में भी हमारा प्रोवाइड करा रहे हैं। अच्छा, यूके में भी जा रहा है, आपकी यूपी में भी ऑल ओवर यूपी मार्केट हो रही है। ठीक है, एक बार आप हमको प्रोडक्शन दिखाइए, उसके बाद हम आपसे एक बार थोड़ा आगे की बात करते हैं। ओके, ठीक है। तो गाइस, अभी हम आ चुके हैं इनकी प्रोडक्शन यूनिट पर। अभी हमको अर्पित सर बताएंगे कैसे कैसे इसका प्रोडक्शन स्टार्ट होता है। तो सर, यहाँ से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये कौन सी मशीन है हमारी? ये हमारा मिक्सर है जी। तो फाइनली रोलिंग के बाद हम आ चुके हैं कटिंग सेक्शन में। तो अर्पित जी से जानेंगे कटिंग सेक्शन के बारे में। तो ये हमारा कटिंग आपका कटर है जी, ठीक है। ये हमारा रोलिंग के बाद ये आपका आता है कटिंग सेक्शन में जी। तो ये रोलिंग के बाद चलता है हमारा कटिंग जी, और ये रोलिंग से होते हुए हमारा ये कटर के थ्रू होते हुए जी कटिंग होती है। दिन भर में ऐसे कितने रोल्स हम लोग कट करते हैं अप्रॉक्स? ये रोल की तो नहीं कह सकते, बट हाँ आप ये समझ लीजिए, हम लोगों को लगभग 500 kg डेली का प्रोडक्शन आप लोग करते हैं, बना दें। और इसके बाद यहाँ पे कटिंग सेक्शन के बाद जाएगा पैकेजिंग सेक्शन में? नहीं, इसके बाद जाएगा जो हमारा कटिंग सेक्शन के बाद ये जाता हमारा हीटिंग चैम्बर में। हीटिंग चैम्बर में? हीटिंग चैम्बर में आपने मेरे को बताया था शायद 2 दिन? हाँ, 2 दिन स्टे करने के बाद 3 दिन लगते हैं। इसमें एक दिन हमारा नॉर्मली छोड़ा जाता है जी। देन उसके बाद सेकंड जो होता है हमारा, उसमें फैन चलाया जाता है सेकंड डे। थर्ड डे उसको हीटिंग देकर जी, 4th डे हमारा कटिंग चैम्बर में जाता है। अच्छा, कटिंग चैम्बर के उसके बाद कटिंग के बाद सीधे पैकेजिंग में जी। 5th डे हमारा पैकेजिंग में होता 5th डे, मतलब आज इसके बाद 5th डे हमारा पैकेजिंग में जाएगा। है। ओके, थैंक यू। तो फाइनली हमारा कटिंग के बाद अब हमारा पहुंच चुका है सेक्शन में। क्या कहते हैं अर्पित जी सेक्शन को? ये हमारा हीटिंग चैम्बर होता है जी। जैसे हीटिंग चैम्बर, ये आपका जो कटिंग सेक्शन के बाद जो माल निकलता है वो, उसके बाद इसका लास्ट प्रोसीजर होता है कि ये हमारा सूखना। अच्छा। तो ये हमारी इस हीटिंग चैम्बर में आके जी, ये माल सूखता है। अच्छा, कितनी देर का टाइम यहाँ पर रहता है इस चैम्बर में? इस चैम्बर में 2 से 3 दिन लगते हैं। 2 से 3 दिन। उसके बाद हमारा फाइनल पैकेजिंग की तरफ जाएंगे। फाइनल पैकेजिंग की तरफ चलता है, फिर इसकी कटिंग होती है जी। देन उसके बाद ये आपका पैकिंग पे पहुंचता है। अच्छा, कोई हमको यहाँ पर कोई सावधानी बरतनी हो तो कुछ मॉइस्चर, कुछ हवा, ऐसा कुछ? हाँ जी,
इसमें जब ये आपका होता है फर्स्ट डे, इसको प्योरिटी आपको सिर्फ हवा देनी है। अच्छा। और वो हवा जो कि आप ये आपके मॉइस्चर को कंटेंट ना करें। अच्छा, मॉइस्चर के कांटेक्ट में ना आए, अदरवाइज इसके खराब होने के चांसेस रहते हैं, और उस केस में हमारा पूरा लॉट खराब हो जाएगा। जी, पूरा लॉट खराब हो जाएगा। ओके, थैंक यू। तो अर्पित जी, जैसे हम जानते हैं कि फूड का कोई भी बिजनेस स्टार्ट करने के लिए हमको काफी लाइसेंसेस की जरूरत पड़ती है, ठीक है ना, जो कि आपको फिर एश्योरिटी देते हैं, जो आपको क्लियरेंस देते हैं आपकी साफ सफाई देख के कि खाने की जगह साफ सफाई है या नहीं है। गवर्नमेंट ऑफिशियल्स आपको इस चीज के लिए अलाउ करते हैं कि आप इस चीज का प्रोडक्शन करिए। तो इस बिजनेस में आपको किस चीज की लाइसेंस की जरूरत पड़ी थी? देखिए, इस बिजनेस में आपको फर्स्ट ऑफ ऑल तो एक फूड लाइसेंस की जरूरत होती है जी। दूसरा आपका जीएसटी होता है। अच्छा। तीसरा आपका एक बेट का होता है जी। बेट लाइसेंस। अच्छा। तो कि आप मैन्युफैक्चरिंग जिस चीज की कर रहे हैं तो किस बेट में कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं। जी। ठीक है, ये तीन जो कि आपके सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट हैं, लाइसेंस होने चाहिए किसी भी चीज को। टोटल लाइसेंस कॉस्ट अगर, हाँ जी अर्पित जी, तो टोटल जो आपको लाइसेंस कॉस्ट पड़ा इसका कितना था? देखिए, सबका अपना अपना होता है जी। जैसे फूड लाइसेंस आपका 3 से 4 हजार रुपए का बनता है जी। ठीक है। बाकी जो अदर फीस वगैरह जाती है ऑलमोस्ट आप समझ लीजिए 15 से 20 हजार का। कुछ गवर्नमेंट की गाइडलाइंस भी थी जो आपको फॉलो करनी पड़ी इसको स्टार्ट करने से पहले, जैसे कि इसका 5 फीट आपकी बाउंड्री वॉल से जी, बाउंड्री वॉल आपकी 5 फीट तक टाइल में होनी चाहिए। अच्छा। टाइल लगी होनी चाहिए। जिस जगह पे आप कार्य कर रहे हैं वहाँ पे प्रॉपर प्लास्टर होना चाहिए। अच्छा जी। और सेकंड चीज आपका प्रॉपर आपका एक वो बनता है, जैसे आपका घर का नक्शा बनता है जी। वैसे ही आपके ऑफिस और रूम चैम्बर जो आपके हीटिंग चैम्बर होते हैं और आपके जो मशीन रूम होता है सारा प्रॉपर उसमें आपको दिखाना पड़ता है। वो आपका फूड लाइसेंस में सबमिट किया जाता है जी। देन उसके बाद आपका जो फूड लाइसेंस होता है वो अप्रूवल होता है। अच्छा, तो ये आपके सारे लाइसेंसेस अप्रूव्ड हो चुके हैं। अब टोटल कॉस्टिंग की अगर बात करें, आपके प्रोजेक्ट की टोटल कॉस्टिंग कितनी है? देखिए, आप बात करेंगे टोटल कॉस्टिंग की तो ओवरऑल 10 लाख रुपए सिर्फ नूडल्स का। अच्छा जी, जिस यूनिट पे आज हम लोग आए हैं जी, उसमें अभी तक ओवरऑल कॉस्टिंग जो चल रही है वो 10 लाख चलती है जी। और आपका जो रॉ मटेरियल है जी वो अलग रहता है। अच्छा, रॉ मटेरियल की कॉस्टिंग अलग रहेगी जी। अगर आपका फाइनल हम बात करें तो फाइनल प्रोडक्ट कॉस्टिंग जो आपका एक पैकेट आ रहा है नूडल्स का, वो क्या प्राइस पे निकल रहा है मार्केट में? फाइनल जो पैकेट निकल रहा है एक वो हमारा 500 ग्राम का निकलता है जी। उसकी कॉस्टिंग आप ये समझ लीजिए 22 से 23 रुपए पड़ती है जी जी। और मार्केट का जो रेट होता है उसका वो 30 से 35 रुपए के बीच में रहता है। ओके।